अच्छा संगत को सौ मोटो असर एक छोटो सो मैं बताऊं कि संगत कवे कन है अरे संगत को फर्क कहीं है कि जहाँ कोई लुगाई के टाबर है 5-4 साल को और बिन खांसी आ रही है अरे वह माँ बड़ी दुखी हो रही है कि भाई मारा टाबर ने खांसी आवे रे आ खांसी रुक रही को नहीं। अभी गांव को कोई मंदिर को पुजारी हुए वो भी लुगाई नहीं मिल जाए बा लुगाई पूछे महाराज मारे तो छोरा ने खांसी आवे कोई उपाय बताओ। तो मंदिर को पुजारी उसी वो प्रेमी सजनों कहीं के सी कि बेटा ठाकुर जियाड़ा मंदिर में जार 5 तुलसा का पत्ता तोड़ लिया और थारा टाबर ने दही के माए बांट चटा दे खांसी मिट जैसी। अब बात तो कह रहे है मंदिर को पुजारी तुलसा का पत्ता कौन बता रहे है मंदिर को पुजारी। अगर भाई लुगाई कोई पिंटिया मेला ने पूछ ले डोलिया मारू है ना 70 रुपया ले बिन पूछ ले के मारा छोरा ने खांसी है जी कोई उपाय बताओ कोई दवाई बताओ जना वो तुलसा पत्ता को नहीं बताओ लो वो आए कैसी दोहे का आंगल ताती कर दे दे। अच्छा खांसी दोनिया हुई टम है तुलसा पत्ता हुई टम से अरे 2 आंगल ताती कर लो लाख भी ठम से पण अब फैसलो अपन करनो है कि आपली आज की खांसी है न इन एक तो तुलसा पत्ता ठामणी है या 2 आंगल ताती कर ले ठामणी है इन कवे है संगत। अरे ई वार्ता के मैंने बावड़ा नहीं समझो या मान ले तू मनुष्य दे मार जीतेड़ी बाजी हार गो है। तो कभी एक भजन में उदाहरण देवे कि जीतेड़ी बाजी हार वो कवे कन है। संत कवे कि देखो इस संसार में मनुष्य की देह धारण करके आयो है तो कहे संगत सांची राखणी कि संगत करनी साधु की रकाई है नुगरा से काम ए नुगरा ले जावेला नारगिरे संत मिलावेला राम। संत मिलावे है राम रे ज्ञान की जाजा चोड़े अर देवे है सांचो उपदेश जना नारगी ने बारे कि संत की जब शरण में जाए न तो वो उपदेश देवे बे सांचा देवे। अगर पहले की नारगी भी मायने बड़ेडी है कि तो बारे निकले है कि मंगलगिरियों कहते हैं अमर बसा जो धाम। अरे संगत कर ली जो साधु की तो कहीं है नुगरा से। अच्छा नुगरा के कोई लीलाड़ पर मोहर थोड़ी लगे भाई नुगरो है सुगरो है कि या कोई साइन को नहीं करेड़ा भाई लीलाड़ पर। नुगरा की पहचान कहीं है कि बिगा चाल चलन सू बोल चाला में बैठ बा उठ बा में नुगरा की पहचान है। बाकी लिखेड़ो कोई हिसाब को नहीं है कि भाई वो नुगरो है कि सुगरो है बिगा आचरण सुई ठा पड़े कि आदमी संगत में बैठेड़ो है को नहीं बैठेड़ो। जे 50-60 भेड़ा हो जाए न तो हम एक आधो तो पक्को ला दे कोई सौ कर दे हाथ ऊंचा वो मैं हूँ गए क्योंकि वो दिखाई में न रहे को नहीं आ पड़ी। तो बिगा चाल चलन उठा पड़े कि आदमी संगत में बैठेड़ो है कि को नहीं बैठेड़ो। नुगरा की सौ मोटी पहचान कहीं है कि एक तो हर बात में आडी बात करन हर बात में आडी बात करे जना समझ जा जो कि ओ आदमी संगत में को नहीं बैठेड़ो मतलब सड़ी जगह में को नहीं बैठेड़ो। यहाँ अपने कोई पावणू भैया जाए कोई मेहमान आईडो है जागरणा को काम है अरे सुबह वो स्टैंड पर उबो वो बस न उड़ी के बापड़ो कोई साधन न अरे बट्ठे भी न नुगरो आदमी मिल जाए अरे वो पूछ ले भाई साहब खंडे ले जा वाली बस कितनी बजे ऐसी तो नुगरा को जवाब उल्टो है क्यों तड़ाशी के बस गए आको नहीं कहे भाई 3 बजे ऐसी 4 बजे ऐसी थाको कौन सो गाँव है कि अटे कहीं संबंध है थाके कि चौखी बात को नहीं करे वो आई कैसी बस बेली पूछता है कि मोटर के तड़ाशी के तो बियान कहूँ संत कहे दोबारा नहीं बतलाणू। जना संत कहे कि नुगरा मानस मत मिलोर पापी मिल जाओ 1000 एक नुगरा के शीश पर वीरा लख पापिया को है भार। 1 लाख नुगरा के लाख पापिया तो भार बताए हुए। तो बावड़ा अब मनुष्य की देह धारण करके आयो है अगर संगत सांची नहीं करी तो इन जीतेड़ी बाजी हार वो कहवे है।